हेलो बच्चों, वेलकम टू लिटिल नोवा किड्स। यहाँ मस्ती भी है और लर्निंग भी। बच्चों, ये है शिप। हिंदी में इसे जहाज कहते हैं। ये बहुत बड़ा पानी का वाहन है जिसमें लोग और सामान दोनों जाते हैं। और जानते हो, जहाज घूमने के लिए सबसे मजेदार होते हैं। बच्चों, ये है बस। हिंदी में इसे बस कहते हैं। इसमें बहुत सारे लोग एक साथ सफर कर सकते हैं और स्कूल बस बच्चों को स्कूल पहुंचाती है। बच्चों, ये है ट्रक। हिंदी में इसे ट्रक कहते हैं। ये बहुत बड़ा वाहन है जो सामान ढोता है और ये लंबी दूरी तक भारी माल ले जाने में ये सबसे अच्छा है। बच्चों, ये है ट्रैक्टर। हिंदी में इसे ट्रैक्टर कहते हैं। खेतों में किसान इसे चलाकर जमीन जोतते हैं और खेती करते हैं। और ट्रैक्टर भारी सामान खींचने में भी बहुत अच्छा होता है। बच्चों, ये है स्पीड बोट। हिंदी में इसे तेज नाव कहते हैं। ये पानी में तेजी से दौड़ती है। इसमें समुद्र और नदियों में घूमने में बहुत मजा आता है। बच्चों, ये है ट्रेन। हिंदी में इसे रेलगाड़ी कहते हैं। ये पटरियों पर चलती है और इसमें बहुत सारे डिब्बे होते हैं। बच्चों, ट्रेन में सफर मजेदार होता है क्योंकि आप खिड़की से बाहर का नजारा देख सकते हो। बच्चों, ये है ऑटो रिक्शा। हिंदी में इसे ऑटो रिक्शा कहते हैं। ये 3 पहियों वाला छोटा वाहन है और ये शहरों में छोटे सफर के लिए बहुत बढ़िया है। बच्चों, ये है मोटरसाइकिल। हिंदी में इसे मोटरसाइकिल कहते हैं। ये 2 पहियों वाला तेज वाहन है और जानते हो, हेलमेट पहनकर बाइक चलाना सबसे सुरक्षित तरीका है। बच्चों, ये है बाईसाइकिल। हिंदी में इसे साइकिल कहते हैं। ये पैडल घुमाकर चलती है और इसमें कोई पेट्रोल नहीं लगता। और जानते हो, साइकिल चलाने से हम फिट और तंदुरुस्त रहते हैं। बच्चों, ये है हेलीकॉप्टर। हिंदी में इसे हेलीकॉप्टर कहते हैं। इसके ऊपर घूमते हुए पंखे होते हैं जिसकी मदद से ये सीधा ऊपर उड़ सकता है और हेलीकॉप्टर पहाड़ों और कठिन जगहों तक पहुंच सकता है। बच्चों, ये है फायर ट्रक। हिंदी में इसे दमकल गाड़ी कहते हैं। ये आग बुझाने के लिए काम में आती है और इसमें लंबी सीढ़ी और पानी की पाइप होती है जिससे आग बुझाई जाती है। बच्चों, ये है कार। हिंदी में इसे कार कहते हैं। ये 4 पहियों वाला वाहन है जो हमें एक जगह से दूसरी जगह ले जाता है। और जानते हो, कार से परिवार के साथ पिकनिक पर जाना बहुत मजेदार होता है। बच्चों, ये है एयरप्लेन। हिंदी में इसे हवाई जहाज कहते हैं। ये आसमान में उड़ता है और सबसे तेज सफर कराता है। और जानते हो, हवाई जहाज में सैकड़ों लोग बैठ सकते हैं। बच्चों, ये है एम्बुलेंस। हिंदी में इसे एम्बुलेंस कहते हैं। ये बीमार और घायल लोगों को जल्दी अस्पताल ले जाती है और इसमें तेज सायरन बजता है, पौ पौ। बच्चों, ये है वैन। हिंदी में इसे वैन कहते हैं। ये कार से बड़ी लेकिन बस से छोटी होती है। और जानते हो, स्कूल के बच्चे अक्सर वैन से सफर करते हैं। बच्चों, ये है कंटेनर ट्रक। हिंदी में इसे कंटेनर ट्रक कहते हैं। इसमें बड़े बड़े डिब्बों में सामान ले जाया जाता है और ये लंबी दूरी पर काम आता है। बच्चों, ये है स्कूटर। हिंदी में इसे स्कूटर कहते हैं। ये 2 पहियों वाला छोटा और प्यारा वाहन है जिस पर मम्मी पापा अक्सर मार्केट या ऑफिस जाते हैं। और स्कूटर चलाने से पहले हेलमेट पहनना बहुत जरूरी है। बच्चों, ये है पुलिस कार। हिंदी में इसे पुलिस की गाड़ी कहते हैं। पुलिस इसमें घूमकर लोगों की मदद करती है और इसमें लाल नीली लाइट और सायरन होता है। बच्चों, ये है केबल कार। हिंदी में इसे रस्सी गाड़ी कहते हैं। ये रस्सी पर लटकी रहती है और पहाड़ों के बीच चलती है।
और इसमें ऊंचाई से नजारे देखना बहुत मजेदार होता है। बच्चों, ये है टैंकर ट्रक। हिंदी में इसे टैंकर ट्रक कहते हैं। इसमें पानी, पेट्रोल या दूध भरकर ले जाया जाता है और इसका टैंक गोल और बड़ा होता है। बच्चों, ये है क्रेन। हिंदी में इसे क्रेन कहते हैं। ये ऊंचे ऊंचे सामान को ऊपर उठाता है और इमारत बनाने में ये बहुत काम आता है। बच्चों, ये है फोर्कलिफ्ट। हिंदी में इसे फोर्कलिफ्ट कहते हैं। ये भारी बड़े डिब्बों और सामान को उठाकर एक जगह से दूसरी जगह रखता है और ये गोदामों और फैक्ट्रियों में बहुत उपयोगी होता है। बच्चों, ये है एक्सक्वेटर। हिंदी में इसे खुदाई मशीन कहते हैं। ये जमीन में गड्ढे खोदने, मिट्टी उठाने और ट्रक में भरने का काम करती है और इसके पास एक लंबा हाथ और आगे बड़ी बाल्टी होती है जो मिट्टी को पकड़ती है। बच्चों, ये है मिक्सर ट्रक। हिंदी में इसे सीमेंट मिक्सर ट्रक कहते हैं। ये सीमेंट, रेत और पानी को मिलाकर कंक्रीट तैयार करता है, क्योंकि इमारत बनाने के लिए कंक्रीट बहुत जरूरी होता है। बच्चों, ये है फ्रंट लोडर। हिंदी में इसे फ्रंट लोडर कहते हैं। ये मिट्टी, पत्थर और रेत उठाकर एक जगह से दूसरी जगह ले जाता है और इसके बड़े बड़े टायर और आगे की बाल्टी इसे खास बनाते हैं। बच्चों, ये है स्नो प्लो। हिंदी में इसे बर्फ हटाने वाली मशीन कहते हैं। ये सड़क और रास्तों से बर्फ को साफ करने का काम करती है और इसके आगे एक बड़ी लंबी ब्लेड होती है जो सड़क पर पड़े बर्फ को धकेलकर दूर फेंकती है। बच्चों, ये है बैकहो लोडर। हिंदी में इसे बैकहो लोडर कहते हैं। इसमें आगे मिट्टी भरने वाला और पीछे खुदाई वाला हाथ होता है, जिससे ये खुदाई और सामान ढोने दोनों का काम करता है। बच्चों, ये है डंप ट्रक। हिंदी में इसे डंप ट्रक कहते हैं। ये पत्थर, रेत और मिट्टी को ढोता है और इसके पीछे का हिस्सा ऊपर उठकर सामान गिरा देता है। बच्चों, ये है बुलडोजर। हिंदी में इसे बुलडोजर कहते हैं। ये मिट्टी और पत्थरों को आगे धकेलता है और ये सड़क बनाने या जगह साफ करने में बहुत मददगार होता है। बच्चों, ये है रोड रोलर। हिंदी में इसे सड़क दबाने की मशीन कहते हैं। इसके भारी गोल पहिए होते हैं जो सड़क को चिकना और सपाट बनाते हैं और नई सड़क बनाते समय इसका इस्तेमाल होता है। तो बच्चों, आज के व्हीकल्स आपको कैसे लगे? अगर मजा आया हो तो लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि अगली वीडियो में मिलेंगे आपको और भी मजेदार व्हीकल्स और एडवेंचर्स।